हेलो हेलो। हेलो। हाँ जी। हाँ सर, मैंने आपको सितंबर में कॉल किया था जी हाँ। और एसिडिटी के बारे में। जी। तो सर वो तभी ठीक नहीं हो रहा था, 2-3 सप्ताह हो गया था तो नहीं हो रहा था, तो मैं दूसरे डॉक्टर के पास गया था। हम्म। तो उधर गया तो मुझे पता चला सर, उन्होंने बताया कि तुम्हारा बी कॉम्प्लेक्स और बीसी कम हो गया, डेफिशिएंसी हो गई है उसकी, हम्म। तो इसके वजह से हो रहा है। हम्म। तो सर अभी मैं ठीक हूँ, मेडिसिन ले रहा हूँ जो। ठीक है, अच्छी बात है। तो यही सर बताने के लिए कॉल किया था मैंने। आपने क्या क्या किया था पहले जब किया था तो? नहीं सर, आप ही ने बोला था सर, पानी का लेना है खाने के साथ में, हाँ जी। तो वही कर रहा था। और अभी आप दवाई बी कॉम्प्लेक्स वगैरह कब से ले रहे हैं? दवाई सर मैं तो नवंबर से ले रहा हूँ। और अभी तक ले रहे हैं? यस सर। अच्छा, आपको एसिडिटी कब से थी? एसिडिटी सर थी नहीं, वो दूसरे डॉक्टर ने बोला था एसिडिटी है। अच्छा, एसिडिटी थी ही नहीं। हाँ, तो क्या हो रहा था आपको? वो गले के पास सर कफ रहता था। अच्छा, गले के पास कफ रहता था। हाँ। तो आपने पानी कितना कम कर दिया था? पानी तो सर बहुत कम कर दिया था, 4-5 गिलास ही लेता था दिन में। और अभी कफ बिल्कुल भी नहीं है? हाँ, पूरा ठीक हो गया है। कफ खत्म हो गया? यस सर। तो वॉक इन रेस्ट भी करते थे आप? चलने का 5 मिनट, चलने का 5 मिनट, लेटने का? यस सर। अच्छा, वो कितने दिन किया था टोटल? सर क्या बोला आपने, आवाज नहीं आया, फिर एक बार कितने दिन किया था आपने टोटल? 14-15 दिन मैंने सर किया था। अच्छा, वैसे कफ अगर आ रहा हो ना तो उसके लिए 24 घंटे 36 घंटे के लिए पानी बिल्कुल छोड़ना होता है, तो कफ निकलना शुरू हो जाता है, तो आपका चेस्ट पूरा क्लीन हो जाता है, तो उसके लिए इस सब की जरूरत नहीं पड़ती है। पर ठीक है, अगर आपको ठीक लग रहा है, पूरा ठीक हो गया तो ठीक बात है, अच्छी बात है। वैसे वो तो गले का कफ ठीक हो रहा था, लेकिन वीकनेस नहीं ठीक हो रहा था। अच्छा, गले का कफ ठीक हो रहा था उस समय? हाँ। यस सर। तो वीकनेस नहीं हो रहा था ठीक, तो मैंने दोबारा आपको कॉल किया था, तो फिर आपने वही बोला था करने के लिए। हम्म। और 5-6 दिन मैंने किया तो नहीं ठीक हो रहा था, तो मैं सोचा डॉक्टर के पास जाना चाहिए फिर एक बार। हम्म। तो मैं तो अभी दूसरे। अभी आप बी कॉम्प्लेक्स वगैरह ले रहे हो, लगातार ले रहे हो? यस सर। चलिए, तो अगर आपको फिर दोबारा से दिक्कत हो तो बताइएगा इसके बाद, क्या क्योंकि जो मेडिसिन है ना उससे कुछ देर तक आराम मिल सकता है, परमानेंट नहीं मिलता, पर फिर भी मैं आपका ये वाला फीडबैक भी डाल दूंगा, यस और सर। उसके बाद जब दोबारा प्रॉब्लम होगी तो बताइएगा। सर वही मैं बोल रहा हूँ अभी, हम्म। जब मेडिसिन मैं ले रहा हूँ तो सर ठीक है, लेकिन छोड़ता हूँ तो फिर वीकनेस शुरू हो जाती है 3-4 दिन के बाद। तो मैं आपको फिर रूटीन भेजूं जिससे वो मेडिसिन आप छोड़ सके? यस सर, भेज दीजिए। कुछ नहीं तो सर चेंज मैं है? सोच रहा था ये आपको पहले कॉल कर, फिर मैं डॉक्टर के पास जाना चाह रहा था कि अब क्या करूं इसका अभी। सी, मैं वही कह रहा हूँ ना कि दवाइयाँ सोल्यूशन नहीं है। एक दवाई लेना शुरू करते हो फिर दूसरी कॉम्प्लिकेशन आ जाएगी, शुरू हो जाएगी। तो अभी अगर आप करना चाहते हो, अभी हमने थोड़ा सा चेंज किया है। वैसे तो कफ का तो प्रॉपर इलाज तो यही होता है कि आप 36 घंटे के लिए पानी की एक बूंद भी ना लो। कब तो सर ठीक हो गया पूरा। अब बात को समझो ना कि वीकनेस वगैरह जो भी चीज है ना, कफ जो पूरा ठीक हो गया वो आपको गले में नहीं लग रहा, नहीं है गले में, पर बॉडी में हो सकता है। तो अगर आप 36 घंटे के लिए पानी छोड़ देते हो बिल्कुल, और थोड़ा सा वॉक इन रेस्ट भी करते हो, तो उसके बाद में जितना भी कफ होता है वो निकलना शुरू हो जाता है। उसके बाद आपको सालों साल कफ नहीं होता। तो आप ये कह रहे हो मेडिसिन छोड़ते हो तो आपको वीकनेस लगने लगती है। यस सर। तो कोई बात नहीं, आपको जो रूटीन भेज रहा हूँ ना वो फॉलो करो, उसको फॉलो करने के बाद आप दवाई भी छोड़ पाओगे, कफ भी नहीं होगा। यस। ठीक है। ठीक है। ओके।